वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सॉरी फ्रेंड्स, 2-4 दिन से मैं ब्लॉग नहीं बना पा रहा था क्योंकि थोड़ा बिज़ी था, इसलिए आज से हम इंशाल्लाह प्रॉपर काम करेंगे। और आज हम मौजूद हैं यहाँ पर मवेशी मंडी सोhrab रोड अल सादात कैटल फार्म में। हम यहाँ पर मौजूद हैं। यहाँ पे मैं जानवर देख रहा हूँ, बहुत खूबसूरत जानवर हैं यहाँ पर और बहुत यूनिक किस्म के यहाँ पर जानवर मौजूद हैं। आप लोगों को हमारी वीडियो आज बहुत पसंद आएगी और बहुत मज़ा आएगा। सबसे पहले वीडियो देखने से पहले आपने हमारे चैनल को करना है सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अब हम चलते हैं जानवरों की तरफ। हमजा भाई माशाल्लाह ये जानवर फोल्ड वगैरह तो नहीं हुआ भाई, आधा तो नहीं है? बहुत खूबसूरत जानवर है यार, बहुत छोटा सा। ये भी गुस्से में लग रहा है थोड़ा। माशाल्लाह यार कितनी शरीफ है यार ये ज़बरदस्त। वो थोड़ी मुझे ना हमजा भाई गुस्से में लग रही है, इसका और मेरा 36 का आंकड़ा लग रहा है ऐसा लग रहा है। ये देखिए, ये देखिए। हो गई भाई फ्रेंड्स, मुझे बहुत मज़ा आया यहाँ पर अल सदात कैटल फार्म में विज़िट करके। आप लोग भी यहाँ पर आएँ और यहाँ पर जानवर देखें, बहुत खूबसूरत है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अब हमारी मुलाकात होगी आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।